दोस्तों यूपी पुलिस ने मथुरा से किशन चंद नाम के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है जो साधु के वेश में छुप कर रह रहा था। जी हां दोस्तों, किशन चंद नाम के इस व्यक्ति पर आरोप इतना घिनौना है कि सुनकर आपका खून खौल जाएगा। जी हां दोस्तों, दरअसल एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें किशन चंद एक कुत्ते के साथ घिनौनी हरकत करते हुए देखे गए थे, जिसके बाद से कहीं ना कहीं ग्रामीणों में काफी ज्यादा आक्रोश था और पुलिस भी किशन चंद की तलाश कर रही थी और आखिरकार किशन चंद मथुरा से गिरफ्तार हुआ है। तब वो साधु के वेश में छुपा हुआ था।